बारिश के मौसम से जहां कुछ लोग खुश होते हैं तो वहीं कुछ लोगों के लिए बारिश होती है परेशानी की वजह। ऐसे ही कुछ परेशानी से जूझ रहे हैं अंधेरी के बहरम बाग क्षेत्र के कुछ रहवासी। यह लोग यहाँ के कूड़े कचरे से तो परेशान ही थे, मगर अब बारिश के कारण गड्ढों और नाले में बहता गटर का पानी से हैं परेशान। इन लोगों का कहना है कि नाले का पानी दिन रात बहता रहता है और उसके वजह से मच्छर और मक्खियों की तादाद भी बढ़ गई है। यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे भी हैं जो खेलने के लिए घर से निकलते हैं, पर इन गंदगी के कारण उन्हें अनचाही बीमारियों से जूझना पड़ता है। यहाँ के वासियों ने नगर सेवक और बीएमसी में भी अपनी इस समस्या की दरखास्त की, पर उन्हें अब तक किसी भी तरह की सहायता नहीं मिली है। मुंबई में बारिश हुई भी नहीं है, लोगों की परेशानी शुरुआत हो चुकी है। अब देखना यह है कि लोगों की परेशानी का निवारण किस प्रकार होगा। इस समय हम खड़े हैं behram बाग इलाके में, जहाँ गटर का पानी एकदम भरा हुआ है और घरों के सामने इतना कचरा जमा हुआ है कि लोगों को इस परेशानी से जूझना पड़ रहा है। आइए हम बात करते हैं कि इस समय यहाँ के नागरिकों और आज 10 साल से यहाँ बोलते बोलते गटर का आप लोग हालत देख रहे हैं जिस तरह से मतलब कितनी परेशानियाँ हैं। हमारे घर के छोटे छोटे बच्चे हैं, सब बीमार पड़ रहे हैं। अभी तो बच्चे को टाइफाइड हो गया था, मतलब वो बड़ी मुश्किल से बचाया गया है। एक बार में लाख रुपये खर्च होता है, 50,000 खर्च होता है। और यहाँ मतलब क्या करें, यहाँ से कितनी बार शिकायत किया गया कि इसका मतलब यहाँ पे लगवा दो, जो गटर पैक है करा दो, पानी बराबर गिरे, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रहा है। यहाँ के नगर सेवक थे, क्या आपने उनसे कभी शिकायत दर्ज कराई है? कई बार शिकायत हुआ है, कई बार बोला गया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होता। यहाँ पे नगर सेवक भी क्या गए देखिए कि हम पे इतनी बड़ी बोलते अभी बनाएंगे कोई बनाता नहीं है। क्या आपने महानगर पालिका में कोई कंप्लेंट किया? हाँ किया है, 10 बार को कंप्लेंट लेके आए, लेकिन उन लोग भी सुनवाई नहीं देते। बस आके निकाल के बाहर देखते भी नहीं कि बच्चा है कि क्या, कुछ भी नहीं। इस समस्या से आप कितने सालों से जूझ रहे हैं? 10 साल के ऊपर हो गए हमको। 10 साल में यहाँ पैदाइशी में 35 ईयर से हम लोग यहाँ पे रह के, लेकिन ऐसा कभी देखे नहीं। लेकिन आप देख रहे 10-12 साल से इसका सामना लोगों से अभी तक हुआ भी नहीं है और इतनी समस्याएं लोगों के पास आ चुकी हैं। अब देखना यह होगा कि बारिश के बाद लोग इस समस्या से कैसे निपटेंगे। कैमरामैन हीरा के साथ विनीत दुबे, BHAG 24 न्यूज़, मुंबई।